Welcome back, friends. In today's class, we will be learning practice set 5.1, that is coordinate geometry. Okay, sabse easy chapter coordinate geometry practice set 5.1 is all based on one formula, that is nothing but distance formula. Now, what is distance formula? Suppose there are any two points, okay, in the xy plane. Okay, xy, ye samajh mein aata hai tumko? X axis, y axis, we have seen this x axis, y axis in the last class, wherein how to plot a point and everything, correct? So now, if two points are given to you, suppose this is a point x1, y1, okay, and this is one more point x2, y2, okay. So now these two points are given to you, and we want to find out the distance between these points. तो कैसे फाइंड आउट करेंगे? ओके, वी वांट दिस डिस्टेंस. तो डिस्टेंस कितना होगा रे? डिस्टेंस इज इक्वल टू रूट ऑफ x2 माइनस x1 होल स्क्वायर प्लस y2 माइनस y1 होल स्क्वायर. अभी तुम बोलोगे कि सर x1 माइनस x2 लिखा तो भी चलता है, y1 माइनस y2 लिखा तो भी चलता है, आंसर सेम आता है, कोई नहीं. बट जनरली दिस इज हाउ वी राइट, वी गो विद द flow. This is how everybody is writing the formula. Okay, so kya distance between any two points x1 y1 and x2 y2 is root of x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 the whole square. Itna sa formula hai, is ek hi formula pe puri exercise 5.1 based hai. So let's start with practice set 5.1. okay, so first question, find the distance between each of the following points. A, B is given to you and you have to just put it in the formula and find out the distance. हम लोग थोड़े से ही करेंगे इसमें से, we will not do all the questions because it's very time consuming and it's also very easy. For this chapter also you will be given the notes, so you can just refer to them in case you are not able to solve any particular question. So let's start with the थर्ड क्वेश्चन, थर्ड सब क्वेश्चन क्या दे रहे बोलो? आर 0-3 एस 0 5/2. ये क्यों लिया? क्योंकि तुम लोग फ्रैक्शन को इतने बड़े हो गए, 10th स्टैंडर्ड में गए, फिर भी फ्रैक्शंस को बहुत लोग बच्चे लोग डर रहे हैं. दैट्स व्हाई वी हैव टेकन दिस क्वेश्चन. ओके, तो गिवन this is given to you, okay, and you have to find out distance between RS. So let this be x1 y1 and let this be x2 y2. So distance RS will be how much? Root of x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square, that is x2 minus x1 0-0. कितना इजी सर, आपने तो खुद के लिए इजी ले लिया. प्लस y2-y1 5/2 माइनस, ये बहुत इजी है, लेकिन ऐसे गलतियां नहीं करेंगे. कुछ लोग क्या करते हैं, ये माइनस है बोलते हैं इसको माइनस ऑलरेडी, फिर से माइनस क्यों दे रहे हैं? ऐसा नहीं. सी द वैल्यू ऑफ y1 इज -3, y2-y1 y2- एंड देन अगेन y1. कुछ लोग ऐसे पागल लोग 5/2-3 लिख देते हैं डायरेक्टली, ऐसा नहीं करना है. ये माइनस अलग से आएगा, ट्राई टू अंडरस्टैंड, वी हैव टू पुट इट, वी हैव टू पुट द नंबर्स एज इट इज इन द फॉर्मूला. ओके, इज इक्वल टू रूट ऑफ, ये तो जीरो उड़ गया, लिखने की भी जरूरत नहीं ना, जीरो. ये क्या हो गया देखो, 5/2+3 द होल स्क्वायर, इजंट इट? दैट इज नथिंग बट रूट ऑफ. अभी देखो, पहली बात तो ये स्क्वायर और स्क्वायर रूट चला गया, कट हो गया, बैलेंस हो गया, तो क्या रह गया? सिर्फ 5/2+3, करेक्ट? दैट इज व्हाट, 5+6/2, दैट इज 11/2. इसको तुमको करना है फ्रैक्शन में तो करो, नहीं कर नहीं किया तो भी चलता है. ओके, दैट इज 5.5 यूनिट्स. Okay, this is how you are supposed to solve every question in this question number 1.
I hope I am quite clear with this. Question number 1 is very easy and you will be able to do all the other questions in question number 1. सारे के सारे 6 सवाल तुमको खुद से करने हैं. Let's move to question number 2. Determine whether the points are collinear. Okay, so how do we determine the points are collinear? You were being taught in 9th standard. First chapter of the 9th standard का अगर तुम लोगों को याद है कि we were determining whether the points are collinear or not. तो क्या था chapter में कि suppose there are 3 points A, B and C. Then if AB plus BC equal to AC, then we could say A dash B dash C. बराबर है कि नहीं बच्चों? ऐसा था कि नहीं? तो यही ऐसे ही कुछ है हम लोगों को सॉल्व करना है इस क्वेश्चन में कि 3 पॉइंट्स आर गिवन टू अस ABC, we have to find out AB, we have to find out BC, we have to find out AC. फिर देखने का ऐसा हो रहा है क्या? हाँ हो रहा है तो बोलेंगे हाँ they are collinear. अगर नहीं हो रहा है तो बोलेंगे they are not collinear. Okay, तो let us start. पहला सवाल लेंगे a1 minus 3 b2 minus 5 and c minus 4 7. ठीक है, ओके, सो लेट अस फाइंड आउट ए बी. सो ए बी इक्वल टू व्हाट? रूट ऑफ, देखो मैं डायरेक्टली कर रहा हूं, तुमको फॉर्मूला के साथ सब कुछ तुमको नोट्स में दिया जाएगा. ओके, सो रूट ऑफ क्या रहेगा रे? एक्स टू माइनस एक्स वन मंजेज टू माइनस वन स्क्वेयर प्लस वाई टू माइनस वाई वन माइनस फाइव माइनस माइनस थ्री. करेक्ट, दैट इज नथिंग बट रूट ऑफ 2 माइनस 1 कितना 1 स्क्वायर 1 प्लस देखो माइनस 5 प्लस 3. देखो अच्छे से समझ लो, मैं शॉर्टकट कर रहा हूँ थोड़ा सा पर समझ लो. माइनस 5 प्लस 3 कितना? माइनस 2, माइनस 2 का स्क्वायर कितना? 4. करेक्ट, तो ये कितना आ गया? रूट 5. ओके, नाउ वी आर गोइंग फॉर द नेक्स्ट वन. वी आर गोइंग फॉर बीसी. तो बीसी क्या होगा? रूट ऑफ, अब ये दोनों कर रहे हैं, देखो एक्स टू माइनस एक्स वन, एक्स टू माइनस एक्स वन होल स्क्वायर प्लस वाई टू माइनस वाई वन. करेक्ट, एक्स टू माइनस एक्स वन वाई टू माइनस वाई वन. ये कितना देखो? माइनस सिक्स का स्क्वायर कितना? 36 प्लस ये कितना? 7 प्लस 5 स्क्वायर कितना? 144, दैट इज स्क्वायर रूट ऑफ ये कितना हो गया रे? 10, वन कैरी ओवर 7, 8 180. करेक्ट, नाउ हाउ कैन यू राइट 180? देखो 18 इज व्हाट? 9 इंटू 2 18, 9 इंटू 2 और ये बचे 10, 10 क्या है? 5 इंटू 2 बराबर है. अब इसमें से बाहर क्या आएगा? देखो ये 3 है और ये जोड़िए, एक 3 बाहर आएगा एक 2 बाहर आएगा, क्या रहेगा इधर? 6 रूट 5. So we got BC as 6 root 5. BC भी मिल गया. Correct? Now let's find out AC. AC find out करेंगे. AC कितना है? AC देखो root of y2 x2 minus x1 that is minus 4 minus 1 square plus 7 minus minus 3. 7 minus minus 3 squared.
ठीक है, देखो x2 माइनस x1 होल स्क्वायर प्लस y2 माइनस y1 होल स्क्वायर दैट इज इक्वल टू रूट ऑफ, देखो ये कितना 5 स्क्वायर माइनस 5 स्क्वायर कितना 25 प्लस ये कितना 10 है ना, 7 माइनस माइनस 3 मीन 7 प्लस 3 दैट इज 10, 10 का स्क्वायर कितना 100, मतलब कितना है रूट ऑफ 125 दैट इज नथिंग बट ये 5 रूट 5 है कैसे 5 इंटू 5 इंटू 5 दैट इज 5 रूट 5। अभी देखो एक अपने को क्या आया रूट 5, दूसरा क्या आया 6 रूट 5 एंड करेक्ट, तो इसको हम लोग नाम देंगे 1, इसको देंगे 2, इसको देंगे 3। ओके सो देखो ना दिस प्लस दिस करेंगे तो ये मिल रहा है बराबर है कि नहीं, तो कैसे लिखेंगे हम लोग देखो ए बी प्लस ए सी इज इक्वल टू रूट फाइव प्लस फाइव रूट फाइव दैट इज सिक्स रूट फाइव करेक्ट, देयर फोर ये क्या इक्वेशन 4, देयर फोर बी सी इज इक्वल टू बी सी इज इक्वल टू ए बी प्लस ए सी, देखो ना बी सी इज इक्वल टू ए बी प्लस ए सी मिल गया अपने को, देयर फोर द पॉइंट्स आर कोलिनियर, समझ गया, देयर फोर पॉइंट्स ए बी सी आर कोलिनियर, समझ में आया कैसा करना है ना। अभी तुम्हारे डाउट रहेगा कि सर हमेशा ऐसे बी सी इधर आएगा क्या, नहीं इधर ए सी भी आ सकता है इधर ए बी भी आ सकता है कोई भी आ सकता है, बट वॉट एवर इज द बिगेस्ट साइड द सम ऑफ द अदर टू साइड शुड बी इक्वल टू द बिगेस्ट साइड देन ओनली वी कैन से दैट द पॉइंट्स आर कोलिनियर। अच्छा अगर नहीं आया तो लिख देने का दैट द पॉइंट्स आर नॉट कोलिनियर, नॉट कोलिनियर का भी एक सवाल हम लोग लेने वाले हैं। ओके सो लेट्स मूव टू, आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस, इफ यू हैव एनी डाउट रिवाइंड द वीडियो एंड सी वंस अगेन, कुछ भी रहा तो मुझे कॉल करो, जिनका प्लस माइनस में गड़बड़ होता है ऐसे टाइप में तुमको डाउट्स है तो मुझे अभी कॉल करो, डोंट वेट फॉर द लॉकडाउन टू गेट ओवर एंड देन आई विल मीट सर एंड आई विल पर्सनली आस्क सर, ऐसे कुछ भी नहीं करो क्योंकि यू नेवर नो व्हेन दिस गेट्स ओवर एंड व्हेन वी विल गेट बैक टू नॉर्मल। ओके सो लेट्स स्टार्ट टू द लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके सो द नेक्स्ट क्वेश्चन माइनस टू थ्री एल माइनस टू थ्री एम वन माइनस थ्री एन फाइव फोर, ओके आई विल गो अ बिट फास्ट नाउ, एल एम इज इक्वल टू व्हाट रूट ऑफ एक्स टू माइनस एक्स वन, देखो वन माइनस माइनस टू स्क्वायर प्लस वाई टू माइनस वाई वन करेक्ट, दैट इज कितना ये देखो ये कितना वन प्लस थ्री सॉरी वन प्लस टू थ्री, थ्री का स्क्वायर कितना नाइन प्लस माइनस थ्री कितना माइनस सिक्स का स्क्वायर कितना थर्टी सिक्स दैट इज नाइन प्लस थर्टी सिक्स, नाइन प्लस थर्टी सिक्स हाउ मच फोर्टी फाइव, रूट ऑफ फोर्टी फाइव मिला, इसको हम लोग फर्दर कुछ कर सकते हैं क्या कर सकते हैं, हाँ कितना सी इसको कैसे लिखेंगे हम लोग नाइन इंटू फाइव, तो नाइन क्या है बाहर आएगा तो थ्री हो जाएगा ना रे बच्चों थ्री रूट फाइव। ओके सो अपने को एल एम मिल गया, नाउ लेट्स मूव टू एम एन, एम एन विल बी हाउ मच अगेन दिस माइनस दिस करेक्ट फाइव माइनस वन होल स्क्वायर प्लस फोर माइनस माइनस थ्री स्क्वायर
दैट इज इक्वल टू रूट ऑफ 5 माइनस 1 कितना 4, 4 का स्क्वायर कितना 16, प्लस ये कितना 7, 7 का स्क्वायर कितना 49, दैट इज हाउ मच 16 प्लस 49, 6 प्लस 9 15, 65. इसका कुछ हो सकता है क्या? कुछ नहीं, इसको ऐसे रखेंगे, ठीक है, एम एन हो गए. अभी एल एन लेंगे, क्या होता है एल एन में, अगेन रूट ऑफ 5 माइनस माइनस 2 स्क्वायर प्लस 4 माइनस 3 स्क्वायर, दैट इज 5 माइनस माइनस 2 म्हणजेच 5 प्लस 2, 5 प्लस 2 कितना, ये कितना 7, 7 का स्क्वायर दैट इज अगेन 49, प्लस ये कितना 1 का स्क्वायर दैट इज 1, दैट इज नथिंग बट रूट ऑफ 50. इसका भी कुछ नहीं हो सकता. अभी देखो सबसे बड़ा कौन सा, ये है, ये करके भी कुछ फायदा नहीं हो रहा अपने को, ये नहीं किया तो भी चलेगा, रखा तो भी चलेगा, कोई बात नहीं, है ना. तो ये सबसे बड़ा कौन सा है फ्रॉम दिस दिस एंड दिस, ऑब्वियसली दिस. तो फ्रॉम 1, 2 and 3 इसको नाम ही देंगे 1, 2 and 3 फ्रॉम 1, 2 and 3 क्या एम एन इज नॉट इक्वल टू एल एम प्लस एल एन, देयर फोर पॉइंट्स एल एम एन आर नॉट कोलिनियर. समझ में आया, पॉइंट्स आर नॉट कोलिनियर का भी एक एग्जाम्पल हम लोगों ने ले लिया है. ओके नाउ सो दिस इज होल थिंग अबाउट क्वेश्चन नंबर 2. लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 3. क्वेश्चन नंबर 3 इज अ बिट ट्रिकी वन. क्वेश्चन नंबर 3 ट्रिकी है. क्वेश्चन नंबर 3 तुम लोग भूल जाओगे, इसीलिए उसको स्टार करके रखो कि भाई यू हैव टू रिवाइज इट वन डे बिफोर द एग्जाम. एंड फ्रॉम माय पर्सनल एक्सपीरियंस, तुम्हारे बजाज स्कूल के एग्जाम में ये ज़्यादा आता है, पूछा जाता है. बजाज स्कूल, अर्सला स्कूल, एंड्रू स्कूल एंड ऑल वॉट एवर एस पी एम स्कूल, वॉट एवर स्कूल द स्टूडेंट्स आर, द टीचर्स प्रीफर दीज क्वेश्चन फॉर द प्रिलिम. अभी तुम लोग बोलते हैं कि सर आपको कैसे पता है कि हमारे टीचर क्या करने वाले. बेसिकली सब टीचर्स का दिमाग सेम रहता है, वो लोग क्या दिमाग लगाते हैं मैं आपको बताता हूँ, सीक्रेट किसी को मत बताओ. जो क्वेश्चन टफ रहता है, जो बच्चों के याद में नहीं रहेगा कि कैसा करना है, दैट क्वेश्चन दे विल पिक अप फ्रॉम द एक्सरसाइज एंड दे विल पुट अप इन द एग्जाम. सो वॉट यू हैव टू डू, यू हैव टू बी प्रो क्लेवर. तुमको क्या करना है, तुमको पहले से मार्क करके रखना है. हाँ, ये सवाल हम लोग शायद भूल सकते वाइल सॉल्विंग इन द एग्जाम, तो इसको एग्जाम के एक दिन पहले पक्का रिवाइज करना है. तो ऐसे सवाल 3-4 बार करेंगे और एग्जाम से पहले पक्का रिवाइज करेंगे. दिस इज वन टाइप ऑफ दैट टाइप ऑफ अ क्वेश्चन. इसको स्टार मार्क करके रखेंगे तुम्हारे टेक्स्ट बुक में एंड डोंट लूज योर टेक्स्ट बुक टिल द लास्ट डे ऑफ योर बोर्ड एग्जाम. ओके लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 3. फाइंड द पॉइंट ऑन एक्स एक्सिस विच इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ए माइनस 3, 4. सो ए माइनस 3, 4 एंड बी 1, 4. नाउ वी वॉन्ट अ पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस, ओके, विच इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम बोथ दीज पॉइंट्स. ओके द पॉइंट शुड बी इक्विडिस्टेंट फ्रॉम बोथ दीज पॉइंट्स. ओके अभी इक्विडिस्टेंट रहेगा मतलब ही वॉट एवर दैट पॉइंट, सपोज लेट द पॉइंट बी पी. नाउ इट इज ऑन द एक्स एक्सिस, व्हाट डू यू मीन बाय इट्स ऑन द एक्स एक्सिस. अगर तुमको रिकलेक्ट हो रहा है हमने लास्ट ईयर क्या किया था, अगर नहीं भी हो रहा है तो समझ लो मैं फिर से सब कुछ बता रहा हूँ. वेन एवर अ पॉइंट इज ऑन द एक्स एक्सिस इट्स वाई कोऑर्डिनेट इज 0 एंड वेन एवर द पॉइंट इज ऑन वाई एक्सिस इट्स एक्स कोऑर्डिनेट इज 0. अभी फिलहाल पॉइंट किधर है, द पॉइंट इज ऑन एक्स एक्सिस, देयरफॉर इट्स वाई कोऑर्डिनेट विल बी 0. सो लेट द पॉइंट बी पी कॉमा 0. सो अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन क्या बोलेंगे रे हम लोग, ए पी इज इक्वल टू पी पी,
सेमी AP equal to BP बोला है उन्होंने, दिस पॉइंट इज equidistant फ्रॉम दिस टू पॉइंट्स. equidistant का मतलब ही तो यही होता है कि इक्वल डिस्टेंस, करेक्ट. सो देयरफॉर AP इज इक्वल टू BP. नाउ AP BP लिखेंगे तो ऐसा स्क्वायर रूट आएगा ना, हमेशा डिस्टेंस फॉर्मूला लगेंगे ना अभी इन दोनों में, तो स्क्वायर रूट आएगा. अपने को स्क्वायर रूट नहीं चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, ऐसा लिखेंगे AP स्क्वायर इक्वल टू BP स्क्वायर. मतलब अभी अपने जो अपन जो सॉल्व करेंगे उसमें स्क्वायर रूट नहीं आएगा. ओके, इज इट क्लियर टू यू? ठीक है, अगर ये भी नहीं हो रहे तो मैं तुमको इससे भी आसान में सिखा दूंगा. AP इक्वल टू BP, AP कैसे सॉल्व करना है देखो, कैसे करेंगे रे, स्क्वायर रूट, जाने दो, स्क्वायर रूट के साथ ही कर लेंगे, सो दैट इट इज फिक्स इन योर माइंड. क्या है AP? x2 minus x1 that is x minus minus 3 square plus 0 minus 4 square is equal to root of, क्या हो जाएगा रे, ये दोनों का भी x minus 1 square plus 0 minus minus 4 square, करेक्ट. अभी ये दोनों स्क्वायर रूट साइन देखो, दोनों साइड में स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट उड़ गया, करेक्ट. तो ये स्क्वायर रूट लिखने की जरूरत नहीं, इसको बस अच्छे से करके लिखेंगे. क्या लिखेंगे, x प्लस 3 स्क्वायर प्लस ये कितना, 0 माइनस 4 कितना, माइनस 4 का स्क्वायर कितना, 16 इज इक्वल टू x माइनस 1 स्क्वायर प्लस कितना, 16, करेक्ट. 16 उड़ गया. अभी इसको सॉल्व करना है, a प्लस बी द होल स्क्वायर, इसको x स्क्वायर प्लस 9 जो लिखेगा, अगर कोई किसी के दिमाग में भी आता है बेहुदा ऐसा थॉट कि x प्लस 3 होल स्क्वायर, x स्क्वायर प्लस 9, अगर ऐसा कोई सोच रहे तो खुद को डिमोट कर लो और फिफ्थ स्टैंडर्ड में जाके बैठ जाओ, ठीक है. तो इसको a प्लस बी द होल स्क्वायर लगाएंगे, कैसा होगा ये, x स्क्वायर प्लस 6x प्लस 9 इज इक्वल टू x square minus 2x plus 1, correct? दोनों sides को x square उड़ जाता है, तो 6x plus 2x is equal to 1 minus 9, 8x is equal to minus 8, x is equal to minus 8 upon 8, that is minus 1, ठीक है? We got x is equal to minus 1, therefore answer the required point is minus 1 comma 0. ये था ना अपने the point x comma 0, है ना? So we are done. With this we are done with question number 3. In the next class we will continue with the next questions of this exercise 6.1. Till then stay home, stay safe.